हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा अरीज फातिमा वल अमानत अली। जी अरीज फातिमा बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका भी होम लो का टेस्ट है। आप मुझे बता दें कि कीबोर्ड किसने बनाया? क्रिस्टोफर। यस, क्रिस्टोफर लेथम शोलिस पूरा नाम है, पूरा नाम भी आपको याद रखना चाहिए। शाबाश बेटा आ जाए, वेरी गुड। देखते हैं कि आप हमें क्या स्कोर देते हैं। बिल्कुल रिलैक्स हो गए, आप रिक्वेस्ट नहीं करेंगे। ये होम लो ही है। शाबाश अरीज फातिमा, आप तो सही है बेटे। यस जी 37 इनावल्शन के करीब करीब ही रहा है आपका स्कोर। 37 22 मिस्टेक 1 मिनट 47 से मोर कंप्लीट हुआ 92.7। यस, इस हिसाब से बेटा आपका स्कोर भी 15 ही बना है। ये भी आप हाँ एक दफ़ा आपका 20 स्कोर आया है, पहली दफ़ा आप 15 ही है। कोशिश करें कि ये 20 से 25 हो जाना चाहिए उम्रों तक जाते जाते, लेकिन आई होप कि टॉप रो तक जाके इस स्पीड में। थैंक यू जी।